कैम की गिराड़ी निकाल रहा है उस्ताद जी। ये कूलर है मैग्नेट वाला, इससे निकलती है कैम की गिराड़ी 125। इसका रेस 125 का यही मसला आता है कैम की गिराड़ी का। निकाल ये फुजूल में तुम्हारा टाइम खर्चा करेगा इसको बाद। ये गिराड़ी लगाओगे इसके अंदर, कैम की गिराड़ी है। इसकी भी टॉप होती है उस्ताद, टॉप है ना, टॉप पे खड़ा करना पड़ता है। तल बना है उगाड़ दे। टॉप सीधा सीधा भाई नुक्के पे हो लगा। हल्का सा बना है, सीधा है। गार्ड सीधी है। हाँ जनाब कैम की गिराड़ी लगती है इसके अंदर।